अस्सलाम वालेकुम। आज बात करते हैं एक आसान और बहुत ही मौसर घरेलू इलाज के बारे में जिसे आप घर में बना के पुरानी से पुरानी खांसी और बलगम को ख़त्म कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, जैसे ही मौसम की तब्दीली होती है तो ऑलमोस्ट हर कोई खांसी या गले की खराबी का शिकार हो जाता है। और लोगों में आम तौर पे खांसी दो तरह की हो सकती है। एक खांसी खुश्क हो सकती है और दूसरी खांसी प्रोडक्टिव होती है, यानी जिसमें बलगम होता है, जिसके लिए हम मुख्तलिफ सिरप्स इस्तेमाल करते हैं जो बाज़ दफ़ा खांसी की मुख्तलिफ किस्म की वजह से फ़ायदे की बजाय हमें नुकसान देते हैं। तो आज की वीडियो में आपको हम कुदरती तौर पे इसका आसान इलाज बताएंगे जिसके इस्तेमाल से आप खुद को हर किस्म की खांसी और ज़ुकाम की शिकायत से काफ़ी हद तक बचा सकते हैं। और खांसी चाहे जितना भी पुरानी हो, आपको इस नेचुरल होम रेमेडी से कुछ ही दिन में बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के आराम मिलना शुरू हो जाएगा। देखिए, जब भी हमारे फेफड़ों में या जिस्म में कोई भी जरासीम, वायरस, बैक्टीरिया, पोलन, फंगस या डस्ट जाती है तो कुदरती तौर पे उस जरासीम या डस्ट को निकालने के लिए हम खांसी करते हैं और हम मजीद कॉम्प्लिकेशन से बच जाते हैं। इसलिए ये भी हमारे जिस्म का एक हिफाजती सिस्टम है। लेकिन इन्फेक्शन ज़्यादा हो या इरिटेंट्स ज़्यादा हों और ये खांसी बढ़ जाए तो फिर मुश्किल हो जाती है। और इसी बढ़ी हुई ना रुकने वाली खांसी को ख़त्म करने के लिए आपको जो रेमेडी बताने लगे हैं, जिसे बनाने के लिए सभी चीज़ें आपके किचन में ही आसानी से मिल जाएंगी। तो देखते हैं कौन सी चीज़ें हैं जो हमने इस्तेमाल करनी है, उनसे हमारी खांसी किस तरह कम होगी। और वीडियो के आखिर में ये भी बताएंगे कि इसे सही तरह बनाना कैसे है और इस्तेमाल कैसे करना है। नंबर 1, हनी। सबसे पहली चीज़ जो इसमें हम शामिल करेंगे वो शहद है। शहद जो कि एक कफ सुप्रेसेंट है, मतलब खांसी को दबा देती है, गले को साफ करने में मदद करती है। इसमें ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। ये गले में जरासीमों या एलर्जी की वजह से होने वाली सोजिश को कम करती है। शहद बलगम को कम कर देती है। ये गले या सांस की नाली को अंदर से कवर करके उसमें इरिटेशन को कम करके खांसी को रोकती है। शहद के इस्तेमाल से बच्चों में खांसी की कमी साइंस से साबित शुदा है, जिसमें इसका असर डेक्स्ट्रोमेथार्फेन खांसी की दवा के बराबर देखा गया है। और शहद के 1 से 2 चम्मच देने से बच्चों में रात को होने वाली खांसी काफ़ी हद तक कम हो जाती है और साथ में उन्हें नींद भी बेहतर आती है। नंबर 2, जिंजर। दूसरी चीज़ इस रेमेडी में आपने अदरक शामिल करना है। ये आपकी ना सिर्फ कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ा देता है, जिससे काफ़ी बीमारियों से बच जाते हैं, बल्कि ये नेचुरल एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे भी काम करता है। और इसका खास कंपाउंड जिंजिरोल सोजिश को भी कम कर देता है, जिससे गले को आराम मिलता है। इसके अलावा इसमें एंटी माइक्रोबियल खूबियाँ भी होती हैं, मतलब ये बैक्टीरिया और वायरसेस को मारने का काम भी करता है। जब भी वायरसेस की वजह से जुकाम खांसी होती है तो उस सूरत में काफ़ी सारी मेडिसिन काम नहीं करती, खासकर एंटीबायोटिक का इसमें कोई फ़ायदा नहीं होता। उल्टा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होती है, मगर वहाँ अदरक बहुत ज़बरदस्त काम कर जाता है। इसमें जिंजिरोल और शोगाउल कंपाउंड्स होते हैं जो सांस की नाली को रिलैक्स कर देते हैं, जिससे सांस खुल जाता है। इसलिए ये अस्थमा के मरीजों में भी काफ़ी फ़ायदा देता है। नंबर 3, टर्मरिक। इसमें तीसरा इंग्रेडिएंट टर्मरिक यानी हल्दी शामिल करेंगे। इसमें एक ज़बरदस्त कंपाउंड करक्यूमिन होता है जिसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। ये सोजिश को कम करता है। हल्दी में ज़बरदस्त एंटी माइक्रोबियल खूबियाँ होती हैं। ये ज़ुकाम, बुखार, खांसी पैदा करने वाले जरासीमों को मारने में मदद करता है। ये हमारे सांस की नाली में सोजिश को कम कर देती है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। इसलिए आपने सुना होगा काफ़ी लोग गर्म दूध में हल्दी और शहद को मिक्स करके इस्तेमाल करते हैं, जिससे जिस्म को ताकत भी मिलती है और कई तरह की बीमारियों में आराम भी मिलता है। इसलिए ये सदियों से सांस के मसाइल जैसे दमा वगैरह है उसमें इस्तेमाल की जा रही है। नंबर 4, सिनेमन। चौथी चीज इस रेमेडी में दारचीनी शामिल करनी है। दारचीनी में कुछ ऐसे जबरदस्त कंपाउंड्स होते हैं जो गले की जलन को कम करते हैं। दालचीनी में कुछ दर्द को कम करने की खसूसियात भी हैं और इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट की वजह से सर्दी और खांसी से होने वाली सोजिश कम हो जाती है। ये बलगम को पतला करके निकालने में बहुत मदद करती है। ये सांस की नालियों को खोल के सीने की जकड़न को कम करती है। ये ट्रेडिशनली नीम गर्म पानी के साथ मिक्स करके कोल्ड फ्लू, कफ और सोर थ्रॉट में इस्तेमाल होती रही है। नंबर 5, ब्लैक पेपर। इसमें पांचवी चीज आपने काली मिर्च डालनी है, जिसके पेपरीन में कुछ ऐसी ज़बरदस्त खूबियाँ हैं जिनकी वजह से इस रेमेडी में बाकी चीज़ें, खासकर हल्दी का जिस्म में जज्ब होने का अमल तेज़ हो जाता है। ये हल्दी की एब्जॉर्प्शन को कई गुना बढ़ा देती है।
इसमें एक्सपेक्टोरेंट खूबियां भी हैं, मतलब बलगम निकालने में मदद करती है और कफ कोल्ड की अलामात को भी कम करती है। नंबर 6, ब्लैक कार्डमम। इसमें छठी चीज बड़ी इलायची के बीज का पाउडर इस्तेमाल करना है, जो कि खांसी और सर्दी में होने वाले बुखार के लिए बहुत ज्यादा मुफीद है। ये एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे काम करती है, बलगम को निकाल देती है। इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी हैं और इसके अलावा ये सोजिश को भी कम कर देती है। नंबर 7, लिकोराइस। इस रेमेडी में 7वीं चीज मलट्ठी इस्तेमाल होनी है, जो कि कई सारे सिरप्स में भी इस्तेमाल होती है, जिनसे कफ और कोल्ड की अलामात को कंट्रोल किया जाता है। मलट्ठी से गले की खराश कम हो जाती है। इसकी वजह से नाक में और साइनसेस में जमा बलगम निकालने में मदद मिलती है। नंबर 8, क्लोव। आखिरी चीज आपने इसमें लौंग शामिल करना है, जिसमें काफी सारे इसेंशियल ऑयल होते हैं जो दर्द को कम कर देते हैं। जिन लोगों को रात में खांसी होती है वो सोते हुए एक लौंग को चबा लिया करें, उससे उनकी खांसी बेहतर हो जाएगी। ये सारी की सारी वो चीजें हैं जो आपके निज़ाम तनफ्फुस को बहुत मजबूत बना देती हैं। तो ये थे सारे इंग्रेडिएंट्स जो इस खास रेमेडी में खांसी वगैरह को कम करने के लिए किसी जादू से कम नहीं है। अब देखते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे है। ये समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हर चीज़ को उसकी बताई हुई मिकदार के मुताबिक इस्तेमाल करके बनाना है, वरना फ़ायदा कम होगा। इसे बनाने के लिए आपको 1 कप खालिस शहद लेना है। 2 बड़े चम्मच आपने खुश्क अदरक पीस के लेनी है। 1 चम्मच आपने हल्दी पाउडर लेना है। इसको भी बेहतर है खुद ही पीस के बनाएं, क्योंकि बाजार से मिलने वाली हल्दी कई दफ़ा खालिस नहीं होती, उसमें कलर्स और किसी किस्म का आटा वगैरह मिक्स होता है। इसके अलावा 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर लेना है। आधा चम्मच पिसी हुई काली मिर्च लेनी है। 1 चम्मच बड़ी इलायची के बीज पिसे हुए ले लें। 1 चम्मच मलट्ठी का पाउडर लेना है और 1/4 चम्मच पिसी हुई लौंग लेनी है। अब इन सब चीज़ों को जो पहले से ही पिसी हुई हैं, उन्हें ड्राई और साफ बर्तन में डाल लीजिए और अच्छे से इसको मिक्स कर लें। जब सारे पाउडर्स को अच्छे से मिक्स कर लें तो उसमें ऊपर से आप थोड़ा थोड़ा करके शहद डाल के मिक्स करते जाएं। जब अच्छे से मिक्स कर लें तो चेक करें ज़्यादा हार्ड ना हो। अगर हो तो आप उसमें थोड़ा सा और शहद भी शामिल कर सकते हैं, ताकि खाने में आसानी हो। कोशिश करें ना ज़्यादा गाढ़ा हो और ना उसे ज़्यादा पतला रखें। इस तरह ये ज़बरदस्त घरेलू इलाज आपका तैयार है। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है? आपने रोज़ाना दिन में 3 दफ़ा 1 छोटा चम्मच नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करना है, या फिर इसे खा लें और बाद में नीम गर्म पानी पी लें। इसके इस्तेमाल से फार्मेसी से मिलने वाले खांसी के सिरप से कई गुना ज़्यादा बेहतर रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और साथ में इन नेचुरल चीज़ों से जिस्म को और भी बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। इसको सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ 12 साल से कम उम्र के बच्चों में इस्तेमाल ना करें, या जो हामला खवातीन है वो भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उस सूरत में अपने डॉक्टर से हर चीज़ पूछ के इस्तेमाल करें। और हाँ, यहाँ ये भी बताते चलें, जो लोग शुगर के मर्ज में मुब्तला हैं वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा शहद है और जिनका ब्लड शुगर ज़्यादा रहता है वो इस शहद के इस्तेमाल से और ज़्यादा ख़राब भी हो सकता है। इसके इस्तेमाल के लिए जिन लोगों को ज़्यादा गर्मी लगती है, या जो लोग 18 साल से कम हैं या 12 साल से ऊपर हैं, उन लोगों को इसकी खुराक कम रखनी चाहिए और दिन में 3 दफ़ा से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। आपको इसके इस्तेमाल से 8 से 10 दिन में ही आराम आ जाएगा। हाँ, अगर खांसी काफ़ी पुरानी है और पूरी तरह आराम नहीं आ रहा तो आप इस नुस्खे को ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फिर भी आपकी खांसी में कोई ख़ास कमी नहीं आई तो अपने डॉक्टर से अपना पूरी तरह से चेकअप करवाएं। अपने बलगम के टेस्ट और चेस्ट एक्सरे करवाएं, ताकि मालूम हो सके खांसी किस वजह से है और उसी वजह को देखते हुए आप अपना इलाज करवाएं। चैनल पे आने का शुक्रिया। उम्मीद है आज की वीडियो से आपने काफ़ी कुछ नया सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।